अगर मैं आपको बताऊं कि एक कफ सिरप आपकी जान ले सकता है तो हाल ही में मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट का एक केस सामने आया है जहां पर एक पीडियाट्रिक डॉक्टर को अरेस्ट किया गया है फॉर प्रिस्क्राइबिंग अ कफ सिरप नेम्ड कोल्ड्रेक। लेकिन इस कफ सिरप में ऐसा क्या था जो डॉक्टर को अरेस्ट कर लिया गया? ये कफ सिरप एक तमिलनाडु बेस्ड फार्मास्यूटिकल कंपनी श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स बना रही थी एंड जब इसके लैब टेस्ट करवाए गए तो रिजल्ट में कुछ बहुत शॉकिंग चीज मिली। रिजल्ट से ये पता चला कि इस दवाई को बनाने में एक हाईली टॉक्सिक इंडस्ट्रियल केमिकल डाइथाइलिन ग्लाइकॉल यूज किया गया है, जिस वजह से किडनी फेलियर भी हो सकता है। डॉक्टर के लगातार ये मेडिसिन प्रिस्क्राइब करने की वजह से मध्य प्रदेश में 17 से भी ज्यादा बच्चों की किडनी फेलियर से मौत हो चुकी है। लेकिन क्या इस केस में डॉक्टर का कोई फॉल्ट था? अकॉर्डिंग टू मेडिकल कम्युनिटी, सबका ये कहना है कि एवरी प्रिस्क्राइबिंग डॉक्टर कैन नॉट बी एट फॉल्ट अगर मेडिसिन में कोई एडल्ट्रेशन या कंटामिनेशन हुई है तो। सबसे ज्यादा शॉकिंग बात ये थी कि मध्य प्रदेश के ड्रग्स कंट्रोलर ने कभी ये सिरप को अप्रूव ही नहीं किया था। जब अरेस्टेड डॉक्टर से स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाई गई तो उन्होंने ये कहा कि वो काफी समय से ये मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर रहे हैं एंड ही डिड नॉट हैव एनी रीजन टू बिलीव दैट इट वाज टॉक्सिक। और ये कोई पहला केस नहीं है। पिछले 10 सालों में अफ्रीका, मिडल ईस्टर्न और हिमालयन कंट्रीज में भी ये देखा गया है कि डाइथाइलिन ग्लाइकॉल मिक्स्ड कफ सिरप्स की वजह से हजारों लोगों की मौत हो चुकी है। ये एक आइसोलेटेड इंसिडेंट नहीं बल्कि एक सिस्टम का फेलियर है। लेकिन अगर ऐसा पहले ऑलरेडी हो चुका है तो फिर ये मेडिसिन बनाई क्यों जा रही है? ऐसा इसलिए क्योंकि ग्लिसरीन प्रोपिलीन ग्लाइकॉल काफी सस्ता मिलता है एंड बड़ी बड़ी कंपनीज अपना पैसा बचाने के लिए मासूमों की जान दांव पे लगा देती है। फिलहाल ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट के अंडर श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स एंड पीडियाट्रिक डॉक्टर इज अरेस्टेड फॉर पॉसिबल होमिसाइड एंड एडल्ट्रेशन ऑफ ड्रग्स। आपके हिसाब से इस गुनाह का जिम्मेदार कौन है? वो जिसने मेडिसिन मैन्युफैक्चर करी, वो डॉक्टर, या फिर वो सिस्टम जो इन दवाइयों को मार्केट में आने देता है? हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और इस वीडियो को इतना शेयर कीजिए ताकि हर माँ बाप को पता चल सके कि वो अपने बच्चों को कौन सी दवाई दे रहे हैं।